खांसी और बलगम की एक ऐसी कामयाब दवा मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो कि उसकी मिसाल अपने आप में अलग ही है। कैसी भी बलगमी खांसी हो, इस दवा के इस्तेमाल से ये दूर हो जाती है। इसके इंग्रेडिएंट्स आप नोट कर लीजिए। पोस्त, बहेड़ा, काली मिर्च, लौंग, इन तीनों को आपको बराबर लेना है और कत्था सुर्ख, इन तीनों दवाओं के बराबर लेना है। इन सबको आप अलहदा-अलहदा कूट कर छान लें और कीकर की छाल के जोशांदे में 1 दिन तक खरल करें। कीकर यानी बबूल, जो देसी बबूल आता है, उसकी छाल के जोशांदे में 1 दिन तक इसको खरल करें और खरल करने के बाद में चने के बराबर गोलियां बना लें। बलगमी खांसी को दूर करने के लिए इससे बढ़िया दवा आपको नहीं मिलेगी। दिन में 4-5 बार एक गोली को आप मुंह में रखकर चूसते रहें। एक दिन में 4 से 5 बार आप इस गोली को ले सकते हैं। जब खांसी का ज़ोर ज़्यादा हो तो फ़ौरन एक गोली मुंह में रखकर चूस लें, फ़ौरन आराम आ जाएगा। ये बहुत ही अच्छी और कामयाब दवा है जो कि एक सन्यासी की बताई हुई है और ये हज़ारों मरीज़ अपना चुके हैं। बलगमी खांसी के लिए तो ये एक लाजवाब तोहफ़ा है। आप इसके इंग्रेडिएंट्स पोस्त, बहेड़ा, काली मिर्च, लौंग, इन तीनों को बराबर लें और इन तीनों के बराबर आपको सुर्ख कत्था लेना है और इनको पीस लेना है और कीकर यानी बबूल की छाल के जोशांदे में आपको 1 दिन तक खरल करना है और फिर चने के बराबर की गोलियां ले लेनी है और इनको महफूज रख लेना है। जब भी बलगमी खांसी हो तो आप इसका इस्तेमाल करें। यह बहुत ही अच्छा और बहुत ही कामयाब दवा है जो कि एक सन्यासी की बताई हुई है। काफ़ी लोगों ने इसका फ़ायदा उठाया है। तो जिनको बलगमी खांसी है, जो बलगमी खांसी में मुब्तला हैं, उनके लिए ये बहुत ही अच्छी दवा है। आप भी इस्तेमाल करें और जिनको तकलीफ़ है उनको भी बताएं।